अगर आपके भी कीबोर्ड में आपका यहाँ पर सिर्फ माइक प्रॉब्लम आ चुका है, यानी कि आप यहाँ पर सिर्फ बोल के टाइप कर सकते हैं, आपके सामने कीबोर्ड आपका ओपन नहीं हो रहा है आपके मोबाइल फोन के अंदर, तो इस वीडियो के अंदर हम आपको पूरा डिटेल्स में बताएंगे कि आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे हम फिक्स करते हैं। और ये प्रॉब्लम आपको एमआई मोबाइल फोन के अंदर ज्यादा से ज्यादा देखने को मिल जाती है। बहरहाल हमारे पास सैमसंग का फोन है और हमारे साथ ये प्रॉब्लम हो चुका है, तो हम इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे। आपके सामने आपका माइक कीबोर्ड ना आए और आपके सामने टाइपिंग करने का कीबोर्ड आ जाए तो आसानी से आप टाइपिंग कर सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम आप कैसे फिक्स करेंगे, आपके सामने ये प्रॉब्लम कैसे हटेगा। अगर आप इसे हटाना चाहेंगे तब भी ये हटता नहीं है। अगर आप इसे बैक कर देंगे कहीं दूसरी जगह, अगर आप टाइपिंग करेंगे जैसे आप अपने व्हाट्सएप के अंदर या अपने इंस्टाग्राम पर या अपने यहाँ पर फेसबुक पर या कहीं पर भी आप टाइपिंग करेंगे, तो आपके सामने सिर्फ यही प्रॉब्लम आएगा कि आप सिर्फ माइक से टाइपिंग कर सकते हैं और अपने वर्ड का टाइपिंग नहीं कर सकते, यानी कि आप लिख कर टाइपिंग नहीं कर सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को हमें कैसे फिक्स करेंगे, सबसे पहले आपको यहां पर एक देखने को मिलेगा छोटा सा एरो और यहां से आप इसे बैक करेंगे। जैसे आप बैक कर देंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया है। हमारे सामने यहां पर माइक आ चुका है, यानी कि हमारे सामने कीबोर्ड आ चुका है। तो आप इसे कैसे फिक्स करेंगे, इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर होम स्क्रीन पर आ जाना है और अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको सेटिंग ओपन कर लेना है। जैसे आप यहां पर सेटिंग ओपन कर लेंगे, ओपन करने के बाद यहां पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और यहां पर आपको सर्च कर लेना है कीबोर्ड सेटिंग। जैसे आप कीबोर्ड सेटिंग सर्च करेंगे आपके सामने कीबोर्ड सेटिंग आ जाएगा। नहीं तो आपको यहां से बैक आना है, बैक आने के बाद आपको नीचे आना है। जैसे आप नीचे आ जाएंगे यहां पर देखने को मिल जाएगा एडवांस फीचर और उसके नीचे जब आएंगे तो जनरल मैनेजमेंट सेटिंग मिलेगा, या आपको मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग, आप उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप उस पर क्लिक कर देंगे यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा आपको कीबोर्ड लिस्ट एंड डिफॉल्ट, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे सबसे पहले आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा डिफॉल्ट कीबोर्ड, सबसे ऊपर आप इस पर क्लिक करेंगे। यहां पर देखने को मिल जाएगा कि आपका जो कीबोर्ड है वो डिफॉल्ट कौन सा है, तो यहां पर आपका गूगल वॉइस टाइपिंग कीबोर्ड डिफॉल्ट होगा, तो आपको उसे यहां से बंद कर देना है। जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं ये हमारे पास हमारा गूगल वॉइस टाइपिंग है, तो हम इसे यहां से बंद कर देंगे। बंद करने के बाद यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा जी बोर्ड, आप इसे यहां से ऑन करेंगे, ओके कर देंगे। ओके करने के बाद अब यहां पर आपको फिर से अपने डिफॉल्ट कीबोर्ड पर क्लिक कर देना है। अब यहां पर आपको अपना जी बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप जी बोर्ड सेलेक्ट कर लेंगे अब यहां से आपको बैक आना है। जैसे आप यहां से बैक आ जाएंगे आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। अब यहां पर आप कहीं पर भी आप सर्च बार पर क्लिक करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं कि आपका इस तरह का टाइप यानी कि कीबोर्ड आपका ओपन हो जाएगा, जैसा कि आपको यहां पर देखने को मिल रहा होगा। तो यह है आसान तरीका जहां से आपने माइक का कीबोर्ड हटा के अपने टाइपिंग का कीबोर्ड आप इनेबल कर सकते हैं और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ऐसे आप आसानी से अपने मोबाइल फोन के अंदर अपने कीबोर्ड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका